अब मैं तुमसे बात कर रहा हूं तो मुझे झुकने की जरूरत नहीं पड़ रही कि नीचे देखूं, झुकूं, कद से कद मिलाऊं और फिर बात करूं। बौंदता से जब भी बात करनी पड़ती है ना, यूं झुककर बात करनी पड़ती है, या तो झुककर या तो घुटनों पर बैठकर। तुम्हारी चोट पर मरहम लगाने आई हूँ। चोट लगी थी ना तुम्हें? मरहम तो मैं लगा कर रहूंगी। मैं लगाने ही नहीं दूंगी। मनोरमा कभी नहीं हारती। बौंदता से भी कोई जीत नहीं सकता। अच्छा, इतना विश्वास है तुम्हें खुद पर? आजमा कर देख लो। तुम्हारी जीभ नाक को छूती है? नहीं ना, मेरी तो छूती है। देखा, हार मान गई ना तुम। बौंदता कभी नहीं हारती। देखो देखो, अभी बस छू ही लेगी। हाँ हाँ हाँ, देखो देखो देखो, बहुत पास में है। थोड़ा थोड़ा और, थोड़ा और, बस थोड़ा थोड़ा, थोड़ा थोड़ा सा और। कैसे मनोरमा ने खेल खेल में बौंदता की चोट पर मरहम लगा दिया। न कोई जीता न कोई हारा और लड़ाई खत्म। देखा मैंने, अपनी सौतन को मलहम क्यों लगाए? बताओ ना, क्या हुआ बताओ। दोबारा मुझे ऐसे छूने की कोशिश मत कीजिएगा। मेरा और बौंदता का जो भी रिश्ता है, वो बहनों का हो, दोस्ती का हो या सौतनों का, हम दोनों संभाल लेंगे। उसे बनाने या बिगाड़ने के लिए आपकी जरूरत नहीं। पर मैं तो तुम्हारा भला ही चाहती हूँ ना। भला? जो खुद अपनी बहन के बारे में इतना बुरा सोच सकती है, उसके बारे में इतना बुरा बोल सकती है, वो किसी और का क्या ही भला चाहेगी। तुम्हें मेरी अच्छाई, दोस्ती रास नहीं आई ना? कोई बात नहीं, अब मैं तुम्हें सास बन के बताऊंगी। छोटी बहू रानी, इस घर की छोटी बहू हो ना तुम। आज से तुम मेरा सम्मान भी करोगी और उसका हर कहा भी मानोगी। कलाई मोड़ी ना तुमने मेरी, अब मैंने तुम्हारी कलाइयां ना ऐंठ दी तो मेरा नाम भी संपूर्णा नहीं। याद रखना इस बात को। सास बनकर रहेंगी, सम्मान भी मिलेगा।
कलाइयां ऐंठने की कोशिश की तो कमर तोड़ना भी जानती हूं मैं। और मैं उन्हीं का सम्मान करती हूँ जो सम्मान के योग्य होते हैं, याद रखना। सासू माँ, बहू तैयारी कर लो, आरती का समय होने जा रहा है। न जाना किसे बुला रहे हैं, पता नहीं किससे आरती करवाएंगे बड़े मालिक, बोंदिता मालकिन से या मनोरमा मालकिन से। मुझे तो लगता है नई बहू ही आरती करेंगी शायद। पति बाबू और मेरी माँ और अब काका ससुर जी सबको दूर कर दिया मुझसे इस छोटी पत्नी ने। अब दुर्गा माँ की आरती गाकर उन्हें भी मुझसे दूर करना चाहती हैं, पर दुर्गा माँ को कोई नहीं कर सकता मुझसे दूर। दुर्गा माँ की आरती तो मैं ही गाकर रहूंगी। आज आरती तुम ही करोगी। पौंदता से हर वो चीज छीननी होगी जिससे उसे हिम्मत मिलती है, तभी तो वो अपने बलबूते पर खड़ी होगी और शिक्षा को अपना अस्त्र बनाएगी। अब पौंदता पूरी हिम्मत और मेहनत से वो सपने को पूरा करेगी जो मैंने पौंदता के लिए देखा है। चलो तैयारी कर लेते हैं। कैसे रोकूं मैं छोटी पत्नी को आरती करने से? बट्टू, क्या कर रहे हैं आप? कुछ नहीं। मुझे ये चिपकाने वाला गोंद देंगे आप? हाँ, दे दूंगा, पर पहले बताओ तो सही क्या चिपकाना है? छोटी पत्नी मनोरमा को चिपकाना है ताकि दुर्गा माँ की आरती ना कर सके वो। मुझे भी पसंद नहीं है वो। मेरी बॉडी तो सिर्फ बोंदिता बॉडी है। शक्ति? हाँ, चलो चलो, मैं भी आपकी मदद करता हूँ उन्हें चिपकाने में। जा पट्टू जा। नहीं बॉडी, इधर आइए ना। हाँ बटुक, क्या हुआ बटुक? कुछ चाहिए था? आपको विद्यालय से मिला गृह कार्य करना आता है? नहीं, पर बड़ी पत्नी को आता है। मैं अभी उन्हें बुला के लाती हूँ। नहीं, उन्हें बुलाना क्यों है? वो तो यही है। क्या? मेरा मतलब है मिष्टी दोई। आपको मिष्टी दोई बनाना आता है? मिष्टी दोई नहीं आता, पर मुझे पता है कि बड़ी पत्नी को आता है। तो रुको, मैं अभी उन्हें बुला के लाती हूँ। मिष्टी दोई दोई नहीं, कुछ और। क्या? हाँ, आपको तैयार होना आता है? क्या? मेरा मतलब है आप तैयार हो जाइए, काका बुला रहे हैं पूजा के लिए। चलिए चलिए, इधर बैठ के अच्छे से तैयार हो जाइए। बटू, जीजा, क्या कर दिया बटू? अरे क्या है इस पे? अरे बटू, कौन? तुम्हारा
तुम्हारे यहाँ होने का मतलब यही है कि तुम ही ने यहाँ गोंद लगाया है बोंदता। एक मिनट, एक मिनट। हाँ हाँ चुप। अरे अनिरुद्ध, नहीं बहू, पूजा का समय हो रहा है, जल्दी आओ। अब पूजा के लिए कैसे जाएंगे? मैंने सर पे पल्लू भी नहीं लिया। लगता नहीं ये गोंद जल्दी छूटेगा, और काका को पूजा में देरी नहीं पसंद। एक तरीका है मेरे पास, पल्लू मैं तुम्हें लगा देता हूँ, एक हाथ तो अभी है ना। कोई जरूरत नहीं है ऐसा करने की। क्यों? आपके हाथों पे गोंद चिपका है तो उनके बालों पे भी तो चिपक जाएगा ना। हाँ, इस हाथ पे गोंद नहीं लगा, बोंदता गोंद आया कहाँ से? मैं जानता हूँ कि ये शैतानी तुम्ही ने की है बोंदता, ताकि मनोरमा के हाथ गोंद से चिपकाकर रॉय चौधरी बहू के सारे काम, चाहे वो रसोई हो या दुर्गा माँ की आरती, वो तुम अपने हाथों से ही करो। अब सोच क्या रहे हो? ऐसे ही एक दूसरे से हाथ चिपका के खड़े रहेंगे क्या आप दोनों? कोई बात नहीं, चलो ऐसे ही चलते हैं मनोरमा, चलो। इसे कैसे जा सकते पूजा के लिए? आरती की थाल कैसे पकड़ेंगे? एक तरीका है मेरे पास, उस हाथ से थाली तुम पकड़ लेना, इस हाथ से मैं पकड़ लूंगा, साथ में मिलकर पूजा करेंगे तो सबको लगेगा जोड़े में पूजा हो रही है ना। और वैसे भी हम दोनों एक साथ हों तो कोई परेशानी हो सकती है क्या भला? चलो आओ।